बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर के सामने काम देखते जाएं, मैं आपको बताता जाता हूं साथ साथ। डॉल्फिन पुलिस हेडक्वार्टर से लेकर आगे चील चौक फ्लाईओवर तक ये जितनी भी एक लंबी बेल्ट है, लंबी पट्टी है, ये वाली पट्टी 100% मुकम्मल हो गया। यहाँ पर काम 100%। ये कुआं है, कुआं के ऊपर बाद में डंपिंग, जब यहाँ पर वो इसके डिस्पोज़ल की जो मोटर वगैरह लगेगी वो बाद में इसका मुकम्मल करेंगे। ये काम आज हुआ है, आज के दिन फिलिंग इसकी हुई है। और यहाँ से लेकर आगे चील चौक फ्लाईओवर तक 100% यहाँ पर काम मुकम्मल हो गया। आगे भी मैं जाके आपको दिखाता हूँ, तो फिर उधर ही आए मेरे साथ। ये मैं आ गया हूँ चील चौक वाली साइड पे। यहाँ पर भी आपको काम की सूरत हाल में दिखा दूँ। यहाँ पर देखें काम कि ये नाला 100% मुकम्मल हो चुका है। वो सामने चील चौक है। अब ये ब्रेकिंग न्यूज़ मैंने आपको सुनाई है कि ये वाली बेल्ट 100% मुकम्मल हो गई है। यहाँ पर नाला मुकम्मल हो गया है। अब एक खूबसूरत सा, सोना सा, प्यारा सा, लवली सा कमेंट यहाँ पे दीजिएगा लाजमी। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।